सभी को नमस्कार। मेरे इस प्रभु वासुदेव जी आयुर्वेदिक चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। आपको मालूम है कि मैं हमेशा कोई न कोई नया नुस्खा, जो छोटा जरूर है लेकिन असाध्य बीमारी को खत्म करने की क्षमता रखता है, तो वैसे ही आज एक नुस्खा लेकर आया हूँ। अभी सर्दी का मौसम चलने वाला है और इस मौसम में बुखार बहुत सा लोगों को प्रभावित करेगा। प्रतिवर्ष बुखार से 5 लाख से ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है अगर वह सावधानी नहीं रखते हैं तो। इसलिए मैं आपको एक छोटा सा नुस्खा बता रहा हूँ जो आप आसानी से कर सकते हैं। और मैं आपको इतना विश्वास दिलाता हूँ, ये नुस्खा अगर आप स्वस्थ व्यक्ति आपके परिवार में अगर इसका सेवन कर लेते हैं तो 1 साल तक किसी भी व्यक्ति को बुखार से ग्रसित हो ही नहीं सकते। नुस्खा सुनने से पहले मेरे इस प्रभु वासुदेव जी आयुर्वेदिक चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसे बेहतरीन वैल्यूबल नुस्खे आपको मिलते रहें। ये जो गिलोय की बेल है वो अंगुली के साइज का जो तना है उसको 1-1.5 फीट काट लीजिए, उसको बढ़िया धो लीजिए और महीन काट के उसको आधा लीटर पानी में डाल के 10-12 पत्ते तुलसी के डाल दो और उसको हल्की आंच पर आप उबालो। और जैसे ही वो पानी 1/4 रह जाए, अर्थात लगभग कप के आसपास रह जाए, उसको छान के वो पानी जो है वो उस मरीज को पिला दो और 15-20 मिनट चादर से ढककर उसको सुला दो। आप तो बुखार की बात करते हो, इससे डेंगू, स्वाइन फ्लू, मस्तिष्क ज्वर, प्लेटलेट्स की कमी आ गई हो, चिकनगुनिया हो गया हो, सारे के सारे बुखार 1 साल के लिए 100% खत्म। साथ साथ आप ये भी एक नुस्खा कर सकते हैं। और मैं तो ये कह रहा हूँ कि अगर आपके परिवार में सब स्वस्थ हैं तो भी आप इसको कर लीजिए। 1 साल तक बुखार आपके घर के आसपास नहीं भटक सकता और बड़ा इंटरेस्टिंग नुस्खा है। आप 30 से 1 मुनक्का जो दाख है वो ले लीजिए और शाम को 250 ग्राम पानी में भिगो के रख लीजिए। सुबह उसको उबालिए और उसका आधा पानी रह जाए तो उसमें से जो बीज है उसको बाहर फेंक दीजिए और उसका गुदा है वो चबा चबा के खा लीजिए और पानी है वो पी लीजिए। आपकी इम्यूनिटी इतनी ज़बरदस्त स्ट्रांग हो जाएगी, बुखार क्या, जुकाम, सर्दी, ये वो सारी समस्या नज़दीक तक नहीं आ सकती आपको। और मैं तो ये कह रहा हूँ परिवार में जितने सदस्य हैं मैं तो ये रिकमेंड कर रहा हूँ आपको, उसके हिसाब से 30 इंटू जितने परिवार के सदस्य हैं वो पीस काम में लेकर और 10 दिन आप सेवन कर लें तो सबके पूरे परिवार की इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी। कई से मेरे को कई लोगों ने मेरे को निवेदन किया कि आप जी हमको ये बताइए कि वो जो नुस्खे हैं वो अवेलेबल हमारे से कई चीज़ें हो नहीं पाती है, तो ऐसा कोई हो तो भी जैसे बुखार का नुस्खा मान लो गिलोय बेल जो है उसकी व्यवस्था नहीं हो पाती है तो आप किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पे जाके गिलोय सत्व जो है वो ले आइए। 1.5 ग्राम गिलोय सत्व ले लो और उसको सुबह भूखे पेट शहद में मिलाकर उसको चाट लो। जब तक आपका बुखार है जब तक चाटते रहिए और कुछ ही दिनों में आपका बुखार, कितना भी पुराना बुखार हो, वो जड़ से खत्म हो जाएगा। मुझे विश्वास है आपको ये जानकारी ज़बरदस्त बढ़िया लगी है और मुझे ये भी विश्वास है कि रोग मुक्त भारत बनाने के लिए आप इसको अपने इष्ट मित्रों को शेयर करोगे ताकि वो भी इस बुखार से उसके परिवार में आए ना। मिलते हैं इससे भी और बेहतरीन नुस्खे के साथ, नई बीमारी उसका समाधान। जब तक जय हिंद, जय भारत, जय स्वास्थ्य।